भाई महिंद्रा का ही देखो 585, और आज इसकी पहली सर्विस करा के लाए हैं, घर पर भी आया है। ये देखो भाई, एक्टिव बिठा लिया भाई इस बात पे। ट्रैक्टर का बहुत बड़ा शौक है भाई इस एक्टिव। अभी इसे अंदर खड़ा करते हैं ट्रैक्टर को, क्योंकि अब जब मील शुरू हो जाएगा तो फिर इसका काम दिया जाएगा। और अभी तक जो हमारा स्वराज का ही चल रहा था ट्रैक्टर,